ये पीछे से पावर आपकी ऑन है ना। अच्छा, पावर जब ऑन है ना, देखें ये इसका कंट्रोलर है, आपने ऑन ऑफ इसको यहाँ से करना है, ठीक है। चाहे यहाँ से कर लें चाहे यहाँ से कर लें, आप एक ही बात है। जैसे ही आप ऑन करेंगे इसमें पानी आएगा। अब ये पकड़े तो से। अच्छा, अब मैं इसको ऑन कर रहा हूँ, जैसे पानी चलेगा तो ये चलेगा। ये देखें ऊपर आपको ये बत्ती एक शो कर रहा है ना ये जी। तो ये जब पानी चलेगा तो ये ऑन हो जाएगा। अब इसको मैं यहाँ से बंद कर रहा हूँ, ये बंद हो जाएगी ये बत्ती। आप इसको देखें, पानी बंद तो ये बंद। अब आप टेम्परेचर चेक करें, इसका टेम्परेचर का ये है, ठीक है, रेगुलेटर ये टेम्परेचर कंट्रोल का। इसको आप जितना मर्जी, अच्छा इसमें मिक्सचर नहीं करना पड़ेगा, ये फुल पे भी रखेंगे तो उतना गर्म देगा कि मतलब धुआं नहीं देगा जी। इतना होता है टेम्परेचर इसका कि जितना इंसान तेज, इससे तेज नहीं होगा। इससे तेज करना है तो ये हो जाएगा, इससे तेज भी हो जाएगा, मगर वो फिर इसके लिए नुकसानदेह, क्योंकि इसकी लिमिट है। ये प्लास्टिक है ना, जिस कंपनी ने बनाया उनको पता है कि इसको इतने सेंटीग्रेड तक ये सही काम करेगा। अगर ओवर हीट होगा तो ट्रिपिंग करेगा, ये नुकसानदेह, लीकेज भी हो सकती है। तो ओवर टेम्परेचर आपको चाहिए ही नहीं, क्योंकि मिक्सचर तो आपने करना नहीं। आप चेक करें, और जब भी आपने टेम्परेचर चेक करना है, थोड़ा सा तेज करना हो तो उल्टे हाथ पे हमेशा टेम्परेचर चेक किया जाता है, सीधे हाथ पे पता नहीं चलेगा। ये उल्टा करो। जी जी, हाँ सही है। छोड़े। अच्छा, ये इसका लीवर है, ये देखें, ये लीवर है, ये नज़र आ रहा है, ये लीवर, ये लीवर है। इसको आप जैसा पानी का आप चाहते हैं, पानी का प्रेशर आप मतलब है इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देख, छोटा हो गया डाया, पानी आपको गर्म ही मिलेगा। ये चौड़ा हो गया, ये छोटा हो गया। अगर आपने हाथ वगैरह धोने हैं, वुज़ू करना है, तो आप ये यहाँ पे इस्तेमाल कर लें, ठीक है। ये नीचे लीवर है, ये देखें, ये नज़र आ रहा है, ये देखिए, ये घूमता है, ये देखें। ये जो आपको शावर का डिज़ाइन चाहिए, देखें ये एक शावर उन्होंने बनाया है, मतलब इससे आप हाथ भी धो सकते हैं, इससे नहा भी सकते हैं, ये हर तरह से इस्तेमाल हो सकता है। उन्होंने चीज़ ऐसी बनाई।